अगर आप भी चाहते हैं कि आपका पैरट जल्दी बोलना सीख जाए तो सारी डिटेल्स कैप्शन में है। कैप्शन को ध्यान से पढ़िए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। हाँ बेटू, क्या हुआ? अच्छा, गाना कैसे गाते हैं? मैं तोता, मैं तोता, मैं तोता, मैं तोता, हरे रंग का हूँ देखता, मिट्ठू मिट्ठू। गाना गाओ। मिट्ठू मिट्ठू, मैं तोता, मैं तोता, हरे रंग का हूँ देखता, मिट्ठू मिट्ठू मैं करता। गाना गाओ। बोलो मम्मी, मम्मी। पापा को आवाज लगाओ बेटू, बुलाओ पापा को। पापा, पापा, पापा कहाँ हो? पापा, पापा, बोलो। आपको मिट्टू मिट्टू मम्मी बोलती है? ऐसे बता रहे हो सबको? हाँ, आपको मम्मी बोलती है ना। मिट्टू बेटू यहाँ आओ, मिट्टू बेटू थैंक यू बोलो, मिट्टू बेटू थैंक यू बोलो। ऐसे बोलती है? बोल के बताओ। थैंक यू बोलो, थैंक यू।
कैसे बोलती है? बिल्ली बिल्ली कैसे बोलती है? म्याऊ म्याऊ। बिल्ली कैसे बोलती है? जल्दी बताओ, बिल्ली कैसे बोलती है? तुम तो जैसे जैसे सुंदर बेबी बनते जा रहे हो, तुम ज्यादा बनते जा रहे हो। तुम्हारी आवाज नहीं आ रही है, कहाँ हो तुम? मिट्टू तुम तो दिख ही नहीं रहे हो। अरे मिट्टू कहाँ चले गए?